क्या आपको पता है दोस्तों, ओलिम्पस मॉन्स मंगल ग्रह पर स्थित सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है, जिसकी ऊंचाई लगभग 22 किलोमीटर है। यह माउंट एवरेस्ट से 3 गुना बड़ा है। इसका व्यास लगभग 600 किलोमीटर है, यानी यह फ्रांस के आकार जितना फैला हुआ है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यह एक शील ज्वालामुखी है जो धीरे धीरे लावा के प्रवाह से बना है। इसकी विशालता और संरचना मंगल के भूवैज्ञानिक इतिहास और ग्रह पर मौजूद ज्वालामुखीय गतिविधियों की अद्वितीय जानकारी प्रदान करती है। ऐसे फैक्ट्स वीडियो के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। जय हिंद दोस्तों।